अगर आप भी खांसी, नज़ला और ज़ुकाम से पीड़ित हैं तो अपनाएं ये देसी नुस्खा। देसी इलाज तो तुरंत ही ठीक होगा खांसी, नज़ला और ज़ुकाम का रोग। तो आप लें 10 ग्राम काली मिर्च, 10 ग्राम पीपर, 10 ग्राम जवाखार, 100 ग्राम अनार के फल का छिलका और 150 ग्राम लें 3 साल का पुराना गुड़। सबसे पहले मिर्च, पीपर, जवाखार और अनार के छिलके को बारीक पीसें और कपड़शान चूर्ण करें, जैसे कि मैंने यहाँ पीस कर रखा है। फिर गुड़ की 1.5 तार की चाशनी बनाकर चूर्ण में मिलाकर इस तरह हाथ से मलकर मटर के दाने के बराबर गोलियां बना लें। फिर देखें इस दवाई का कमाल। रोज़ाना एक एक गोली मुंह में रखा चूसते रहें, जहाँ खा भी लें तो ये गोलियां चूसने से दूर होंगे ये तीनों रोग। ये आयुर्वेद का बहुत ही बढ़िया इलाज है।